जी वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा मोहम्मद उस्मान अख्तर वल अख्तर अली के। जी उस्मान बेटा रेडी हैं तो आ जाएं, आपका भी टेस्ट है, पहला ही टेस्ट है। शाबाश उस्मान, एक नज़र आपका जो है वो देखूंगा मैं, आपके जो है वो पिछले स्कोर्स क्या है। 47 हाई है, 51 है। वेरी गुड, ठीक है जी, वेरी गुड। आपकी जो है वो टाइपिंग ठीक है। बैग ही आपका तकरीबन ये सारा ही अच्छा लग रहा है। उस्मान बेटा एक क्वेश्चन भी मैं मुझे बता दें कि कीबोर्ड किसने इन्वेंट किया? क्रिस्टोफर लैथम शोल्स। ये भी बता दें कब बना 1868 के अंदर। ठीक है, वेरी गुड, शाबाश। ठीक है, और भी हम बढ़ाएंगे एक सवाल को। रेडी हैं तो फिर बैठ गए और हमारी जो है क्या स्कूल है हफ्ते भर। ठीक है जी, फोकस कर लीजिए आप उस्मान को भी। हाँ रिसाइकल लॉन्ग होना चाहिए, ये आप देख लें, लॉन्ग ही ठीक है। नॉर्मल पर ना होना ही, एक्स्ट्रा लॉन्ग पे भी। रीसेट कर एक बार कर लें कोई बात वो सारा आदमी लिखा गया। ठीक है, बिल्कुल पुरसकून होके शुरू करें। आपको जो है वो टेंशन की बात नहीं है इसमें, एक हल्का फुल्का सा ये टेस्ट है। गुड उस्मान, गुड, वेरी गुड। अफसर बंदा था जी उस्मान। यस, बहुत अच्छा लिख रहा है, इसलिए हम सारे इसकी तरह मत हो जो जी उस्मान की स्पीड माशाल्लाह सुनी है। वेरी गुड उस्मान, आपने बहुत अच्छा जो है वो आपकी परफॉर्मेंस रही। वेरी गुड, आ गए जी मेरे पास। 50 आपका स्कोर रहा है, 11 आपकी मिस्टेक्स हुई हैं, सारी आपने सीखी हैं, और आपका जो है वो 1 मिनट 10 सेकंड के अंदर बोर्ड कंप्लीट हो गया। वेरी गुड, कम से कम आपके बैच की ये टॉप स्पीड है, यही आपसे जो है वो उम्मीद थी, और इसी स्पीड के साथ आप चल रहे हैं। याद रहे कि यहाँ पर टोटल स्पीड जो है वो हमारी सिर्फ 63 है। हाँ 63 है। इंशाल्लाह अगले टेस्ट में आई होप कि आप 60 से भी ऊपर चलेंगे। गुड, वेरी गुड, शाबाश शाबाश, आपकी बनती है। ठीक है जी, थैंक यू जी, वेरी गुड।